गाइस, खांसी का वायरस फैल गया। आप इस वीडियो को देखो और हंसी रोक कर दिखाओ। वो देखिए डॉक्टर साहब कैसे खांस रहा है। जैसा कि आपने बताया था मैंने उसको बांध के रखा है। आप किसी तरह से सुई लगा दीजिए बस। अबे तू टेंशन मत ले, इस बार तो साले को सुई लगा कर रहूंगा। ये मेरे साथ कंपाउंडर है ना, ऐसे ऐसे मरीज को रोज पकड़ता है। चलो भाई। अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। बड़ी तमीज खांसी की है, लेके जा रहा है। हट हट हट। अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। साला तुम कौन बात के कंपाउंडर हो? पकड़ो उसको। और अभी तो रुको। लो भाई, डॉक्टर को खांसी हो गई। लो। डॉक्टर साहब अब इलाज कैसे होगा भाई? काली बात।